গতিকে এইটো কণ্টেক্ট বিৰতিৰ পাছত আৰু এতিয়া দিল্লীত বানে লৈছে ভংকৰ ৰূপ। বিগত কেইবাদিনো ধৰি হোৱা নেৰা নেপেৰা বৰষুণৰ ফলত জলস্তৰ বৃদ্ধি পাইছে, বিস্তীৰ্ণ অঞ্চল পানীত বুৰ গৈছে। বিশেষকৈ লাল কিল্লা, ৰাজঘাট, কাশ্মীৰী গেট, চিভিল লাইন্স, আই টি অ, শান্তিবন আদি অঞ্চল সৰ্বাধিক ক্ষতিগ্ৰস্ত হৈছে। আনকি এই বানত তিনিটিকৈ শিশুৰ মৃত্যু হৈছে। দিল্লীৰ মুকন্দপুৰ চকত মেট্ৰ লাইনৰ নিৰ্মাণস্থলীত নিখিল, পীয়ুষ আৰু আশিষ নামৰ তিনি শিশুৰ মৃত্যু হোৱাৰ খবৰ আহি পৰিছে। পানীত বুৰ গৈছে ৰাজঘাট, মহাত্মা গান্ধীৰ সমাধিস্থলৰ প্লেটফৰ্মলৈ পানী উঠিছে। দিল্লীৰ ৰিং ৰোড, ইন্দ্ৰপ্ৰস্থ মেট্ৰ ষ্টেচন, বিকাশ মাৰ্গ, উচ্চতম ন্যায়ালয়লৈ যোৱাৰ পথেৰে যাতায়াত ব্যাহত হৈছে। বহু ঠাইত কেইবা ঘণ্টা ধৰি যাত্ৰী আবদ্ধ হৈ থাকিবলগীয়া হৈছে। বিশটাকৈ এন ডি আৰ এফ দলে উদ্ধাৰ অভিযান চলাই আছে। প্ৰায় 5,000 আৰক্ষী লোকক বিভিন্ন স্থানত মোতায়েন কৰা হৈছে। কালি বৰষুণৰ পৰিমাণ কিছু কমিছে যদিও বতৰ বিজ্ঞান কেন্দ্ৰই আজি পুনৰ বৰষুণ হোৱাৰ সতৰ্কতা জাৰি কৰিছে। দিল্লীত হালধীয়া সতৰ্কবাণী জাৰি কৰা হৈছে। বতৰ বিজ্ঞান কেন্দ্ৰই জাৰি কৰিছে ড্ৰোন ভিজুৱেলতো দেখা গৈছে দিল্লীৰ বানৰ ভয়াৱহ ৰূপ। ইফালে যমুনা নদীৰ জলস্তৰ কিছু কমিছে যদিও এতিয়াও বিপদসীমাৰ ওপৰে বৈ আছে নৈৰ জলস্তৰ। ইপিনে বিভিন্ন ঠাইলৈ গৈ বান পৰিস্থিতি পৰ্যবেক্ষণ কৰিলে মুখ্যমন্ত্ৰী অৰবিন্দ কেজৰিৱালে দিল্লীৰ বানপীড়িত অঞ্চলসমূহতো জাৰি কৰা হৈছে 144 ধাৰা। স্বাভাৱিক জীৱন আৰু যান বাহন চলাচলত ব্যাঘাত জন্মিছে দিল্লীবাসীৰ। মন্ত্ৰী আতিশীৰ মতে এই বানপানী কৃত্ৰিম বান নহয়, বৰং হাতীকুণ্ড নদী বান্ধৰ পৰা অতিৰিক্ত পানী এৰি দিয়াৰ ফলতে ৰাজধানী দিল্লীত বানৰ সৃষ্টি হৈছে। কিন্তু যিয়ে নহওক, ৰাজধানী দিল্লী যি ঠাই ঠাই এতিয়া এনেধৰণে পানী, কৈছোৱে আমি যে তিনিটিকৈ শিশুৰ মৃত্যু হৈছে আৰু ইফালে দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যথেষ্ট তৎপৰ হৈ পৰিছে মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীও। 144 ধাৰা বানপীড়িত অঞ্চলসমূহত ইতিমধ্যে জাৰি কৰা হৈছে। মহাত্মা গান্ধীৰ সমাধিস্থলত পানী হৈছে। বিশটাকৈ এন ডি আৰ এফ দলৰ উদ্ধাৰ অভিযান ইতিমধ্যে চলাই আছে। 5,000 আৰক্ষী লোকক বিভিন্ন স্থানত মোতায়েন কৰা হৈছে। মানন মুকুন্দপুৰ চকত মেট্ৰ লাইনত তিনিটি শিশুৰ মৃত্যু হৈছে আৰু এতিয়া দিল্লীত হালধীয়া সতৰ্কতা পানী জাৰি কৰিছে বতৰ বিজ্ঞান কেন্দ্ৰই। हम देख रहे हैं कि यहाँ पे 5 गेट जो हैं, ये दोनों गेट बंद हैं, 5 गेट बंद हैं 32 में से, जिसकी वजह से पूरा पानी पूरे फ्लो के साथ जितना पानी दिल्ली में एंटर कर रहा है वो पानी बाहर नहीं निकल रहा। तो इस वजह से दिल्ली में पानी रुक जाता है तो पानी फैल जाता है चारों तरफ। ये अभी काफ़ी इसकी पे कोशिश जारी है और नेवी के लोग भी आए हुए हैं और मुझे उम्मीद है कि ये जल्दी, अब ये उनको भी पूरी उम्मीद है, उनसे भी मैंने बात की कि ये 5 गेट खुल जाएंगे तो उससे पानी का बहाव तेजी के साथ दिल्ली से पानी छोड़ना चालू हो जाएगा। दिल्ली के मुकंदपुर में 3 बच्चे डूब करके मर गए हैं, 3 मौतें हुई। ये बहुत दुखद बात है। वो तीनों बच्चे नहाने के लिए गए थे उसमें नदी में, पता चला, और हमने कई बार बोला है कि नदी से दूर रहिए। कई लोग एक तरह से देखने जा रहे हैं, बाढ़ देखने जा रहे हैं, वो भी मत कीजिए। कई बार अचानक पानी बढ़ जाता है तो सेल्फी ले रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, वो सब मत कीजिए। नहाने के लिए अभी नदी का बहाव इतना तेज है, आप अच्छे से अच्छे अगर स्विमर भी हैं तो भी इस नदी का बहाव आप उसको बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। इतने सालों के बाद भी सरकार में रहने के बावजूद आज दिल्ली की ये हालत है कि हर जगह पानी पानी। आप इमेजिन करिए उन गरीब लोगों का जिनकी दुकानों में, जिनके घरों में पानी गया। प्रॉब्लम ये होना ही था और इसमें कोई सरप्राइज नहीं था, क्योंकि अगर आप 9 साल से सरकार में अगर आप एक रुपया भी इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च नहीं करेंगे, सिर्फ फ्रीबी की राजनीति करेंगे, वोट बैंक की राजनीति करेंगे, तो कभी ना कभी तो दिल्ली और इंफ्रास्ट्रक्चर कोलैप्स हो गई। जैसे देश की आबादी बढ़ रही है, दिल्ली की भी आबादी बढ़ रही है, लोग हर जगह से दिल्ली में आ रहे हैं। जब तक आप इंफ्रास्ट्रक्चर पर ध्यान नहीं देंगे तो ये चीज़ कोई सरप्राइज नहीं है। इससे पहले बहुत लोगों को ये सरप्राइज लगा होगा, लेकिन मेरे को किसी भी तरीके का कोई सरप्राइज नहीं लगा, क्योंकि जब पोल्यूशन होता है तब भी आप कहते हैं कि आपके पास किसी तरीके का कोई उपाय नहीं है। जो वाटर लॉगिंग की समस्या आती है मॉनसून होता है तब भी आपके पास किसी तरीके का कोई सलूशन नहीं है, कोविड के टाइम पे भी नहीं है। प्रॉब्लम यह है कि किस तरीके के कमेंट्स आ रहे हैं। जब आपके खुद के नेता ये बोलना शुरू कर दें कि हम सिर्फ 100 mm की बारिश के लिए या पानी के लिए रेडी थे लेकिन 150 mm की बारिश हो गई, ये कोई एक्सक्यूज़ नहीं है। आप ये बताइए बाहर आके कि आपने 9 साल में किस तरीके से दिल्ली के इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम किया, कितना आपने पैसा खर्च किया, आपके सामने दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। सवेरे से ही आर्मी के जवान यहां पर मौजूद थे और ये टास्क बहुत बड़ा था, क्योंकि यहां पर जो करंट था वो 5 से 6 नॉट का था, जहां पर खड़ा होना बहुत मुश्किल था, 5 से 6 फीट डीप ये एरिया था। लेकिन हमारे जवानों ने बहुत मेहनत के साथ यहां पर काम किया और आपने देखा है कि ये जो बीच हुआ था इसको अब बंद बना दिया गया है और आज अब इस वक्त हम लोग जो हैं दूसरी साइड पर बंद के आकर खड़े हो गए हैं जो टूटा हुआ था। इसके बंद हो जाने से जो पानी का प्रेशर रेगुलेटर पे आ रहा था वो खत्म हो गया है और रेगुलेटर से भी आपने देखा है कि वो पानी बहुत स्पीड से अब यमुना की तरफ जाने लगा है।